ऑलराइट गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो गेमिंग वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं फ्री फायर। तो सब जल्दी से गेम को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट हो रहा है गेम। 96 97% 98% भर चुका है फ्री फायर इंडिया। अभी हम लेते हैं एक वुड पिकर और हमारी सबसे फेवरेट गन थॉमस और डिजिटल गन। तो हमने ये गन ले ली है और इसके ऊपर चढ़ते हो बंदा किधर है। और यार वन टैप मारने की कोशिश कर लगा नहीं भाई, क्या डैमेज दिया उसने। थॉमस मास्टर बोलते रश करेंगे गाइस और एक गया कंप्लीट। तो जल्दी से वो सामने वाला गन ले रहा। अरे ले ले भाई गन, मामा ले ले गन ना। अरे वाह M2 भी ले ली है। हा। और ये M2 भी से लगने लगा इसको। सॉरी, M2 भी से लगा इसको फटका। नहीं मुझे लगा ये नीचे आया, फटका लग गया। 123 का, बस 123 का डायरेक्ट हेडशॉट लग गया तो मज़ा आता यार। क्या डैमेज किया उसने मुझे, देखो 30%, 32। अपना पे HP कैसे आ रही है यार। 36, 37। और ये भाई पार्टनर हेडशॉट नहीं लगा उसे। अब इस बार हेडशॉट मारेंगे। चलो बंदा ये आया गया यार। अबे हेडशॉट मार दिया। अरे क्या करूं, वॉल कहाँ पे लगाई थी मैंने। अबे डायरेक्ट एम करके खड़ा था, पता है, जैसे मैं कूदा पट्टे दे मारे हेडशॉट। UMP लेते हैं और P90 लेते हैं। जल्दी से लेते हैं। UMP और P90 मेरी फेवरेट गन है। दोनों फेमस भी है ऐसे तो, पर UMP और P90 ज़्यादा है। देखो दोनों की स्किन सेम लग रही है। और बंदा किधर है, बंदा किधर है। गया। अबे मैं ही चला गया, शिट यार। अब की बार मेरा फोकस नहीं था। अब पूरा कॉन्सेंट्रेट करना है, एकदम ध्यान से खेलना है, आराम से। मैच तो यार जीतना है, बाकी कुछ भी बोलो, मैच जीतना है। अबे ये 2 राउंड कैसे जीता। अच्छा अभी इसने एक ये मारा, एक वहाँ पे हेडशॉट मारा था। M2 भी समझ गया। बंदा किधर है, उस तरफ जाते मैंने देखा था उसे। हो रहा डैमेज है। UMP से मारूंगा अब तो UMP से मारूंगा। मर गया। इमोट दिखाते इसको गाइस, इमोट गोल की स्किन भी देख ले भाई। बेचारा सोच रहा होगा ये किसके सामने आ गया, मैं गलती कर दी। डिजर्ट ईगल ले रहा है बंदा, चलानी भी आती है। और ये हमने वन टैप मारने की कोशिश करने लगा यार। शिट यार, और कुल्ली पिलाओ। क्या प्लेयर है यार, खतरनाक। फ्री फायर का हीरो किंग है वो। फ्री फायर का क्या खेलता है यार। वन टैप यार। ये क्या खेल रहा है, क्या चल रहा है, वाह क्या चल रहा है। और ये फिर से वन टैप पे आने की मारने की कोशिश कर रहे हैं, पर नहीं लग रहा है तो मारने की कोशिश नहीं करेंगे हम, बॉडी शॉट से मार देंगे। अबे वो कहाँ रहा है। अच्छा यही करने जा रहा है बंदा। हाँ अब कैसे जाएगा ये करने, वही तो मेरी थी इसके पास। वन टैप मारने की कोशिश कर बोलते। अब यार फिर से वन टैप मिलेगा। 12,000 ये है कर बोल। गया यार लास्ट में तो वो फिर यूज़ करके भाग के आया जोर से। तो मजा। तो इसके साथ मैं वीडियो को खत्म करना चल